एक बार की बात है, एक जंगल में एक चिड़िया रहती थी। वो बहुत मेहनती और समझदार भी थी। उसने अपने बच्चों के लिए एक सुंदर घोंसला बनाया और रोजाना उन्हें खाना खिलाती थी। एक दिन जंगल में आग लग गई। सभी जानवर भागने लगे, लेकिन चिड़िया ने हार नहीं मानी। उसने अपनी छोटी चोंच से पानी लाकर आग बुझाने की कोशिश की। उसकी मेहनत देखकर भगवान ने बारिश कर दी, जिससे आग बुझ गई। इसी तरह चिड़िया की मेहनत और साहस ने जंगल को बचा लिया। कहानी की सीख है कि छोटी छोटी कोशिश भी बड़े बदलाव ला सकती है। और भी मज़ेदार वीडियोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।